चल रहा है इस टाइम आटा चक्की से, जो कि तुहानू नज़र आ रही है। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि न्यू आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। इस टाइम इंजन का काफ़ी जोर लग रहा है, क्योंकि इंजन स्लो चल रहा है, इसलिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर चैनल आपने पहले से सब्सक्राइब किया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्योंकि हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो यूट्यूब पर अक्सर लाते रहते हैं। लो जी दोस्तों, हुण असीं कर दिता बंद फिलहाल। हुण असीं चलावांगे जी दूजी चक्की। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि न्यू आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो दोस्तों हुण हो गया जी बंद इस टाइम। वीडियो वॉच करने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।